एक दिन मासूम बंदर ने जंगल में से केले लिए। मगर रास्ते में खतरनाक गुरेलों ने उसे मारने की कोशिश की, जिससे वो भाग निकलने में कामयाब हुआ और घर जाकर अपनी बीमार माँ को दिए, जिससे वो बहुत खुश हुई और अपने मासूम बच्चे के साथ केले खाए। मगर अफसोस, अभी तक आपने इन्हें न लाइक किया न सब्सक्राइब।